Hello, Assalamu alaikum everyone. Today I'm sharing a recipe of one कहवा with you all. The benefit of this कहवा is ये बहुत अच्छा है बच्चों के लिए और बड़ों दोनों के लिए. सर्दियों में यूजुअली बच्चों को और बड़ों को खांसी हो जाती है, कंजेशन हो जाता है और बलगम और इस तरह के जो हैं वो यूजुअली उनको इश्यूज रहते हैं. So उसके लिए ये कहवा is ideal. It worked like magic for my daughter. Not only for my daughter but also for the people I recommended it. I read about it on one of the parenting group last year. मैंने last भी बहुत कोशिश की थी कि मैं इसकी वीडियो बना सकूं, but I couldn't get a chance. So today I was making it for my daughter, so I thought to share it with you all so that it can benefit everybody. For this you need हमें जो है वो एक अदरक का टुकड़ा मैंने इस तरह से काट लिया है. ये है अजवाइन की एक चुटकी है, ये दालचीनी का एक पीस है. दिस इज एक्चुअली हल्दी. आई डोंट रिकमेंड यूजिंग बॉक्स हल्दी जो हमारे डब्बे में मसालों के साथ आती है डिफरेंट ब्रांड्स की, वो यूज़ मत करें. इफ़ यू गेट अ चांस एंड इफ़ यू गेट अ होल्ड ऑफ दैट फ्रेश हल्दी जिसको आप पीस लेते हैं छील के, लास्ट में मैंने वो यूज़ की थी, अभी इट वाज नॉट अवेलेबल, सो मैंने ये पंसारी की शॉप से ड्राइड हल्दी ली थी. लेट मी शो यू व्हाट इट इज़. दिस इज़ हाउ इट लुक्स. सॉरी, इसको मैंने जो है वो हावन दस्ते में डाल के कूट लिया है. सो क्वार्टर ऑफ अ टी स्पून ऑफ दिस. वील यूज़ 1.5 कप ऑफ वाटर एंड हनी. किसी भी ब्रांड का जो अच्छी हो आप ले लीजिए, जो इजीली अवेलेबल हो. आई रियली लाइक दिस वन. सो इसके बाद हम एक छोटा पॉट लेंगे. इसके अंदर आप जो हैं वो पानी ऐड कर दीजिए. 1.5 गिलास पानी ऐड करना है. मैं हाफ ग्लास और डालूंगी और ये वाले जो हमारे 4 इंग्रेडिएंट्स थे ये हम इसके अंदर ऐड कर देंगे. अब इसको हमें हल्की आंच पे लो फ्लेम पे पकने के लिए रख देना है और जब तक पकने देना है जब तक ये आधा ग्लास ना रह जाए, मतलब कि बिल्कुल आधा ग्लास पानी रह जाना चाहिए इसके अंदर. मैं यूजुअली 1-1.5 घंटे इसको पकने देती हूँ बहुत ही लो फ्लेम के ऊपर, ताकि इसका जो अरोमा है सब चीज़ों का वो इसके अंदर इन्फ्यूज़ हो जाए. और उसके बाद इसको निकाल के ठंडा करके इसके अंदर आपको जो है वो हनी ऐड करना है और हनी ऐड करने के बाद मिक्स करके बच्चे को पूरे दिन में आपको पिला देना है. ग्रेजुअली पिलाइए. मैं 3 टाइम्स पिला देती हूँ और उसमें वो पूरा ये जो है कहवा वो ख़त्म कर लेती है. सो थैंक यू.